ये देखिए, ये लाइव अपडेट मैं इंद्रप्रस्थ मेट्रो स्टेशन के फुट ओवर ब्रिज पर खड़ा होकर दे रहा हूँ। इंद्रप्रस्थ मेट्रो स्टेशन के फुट ओवर ब्रिज पर खड़ा होकर मैं आपको ये अपडेट दे रहा हूँ। ये देखिए, एक सिंगल बैरिकेड लगाया था पुलिस ने और उसको ताश के पत्तों की तरह ट्रैक्टर से धक्का मार के तोड़ डाला है। रस्सी बांधी हुई है पुलिस ने, इस रस्सी को हटा के ये देखिए, ये देखिए, ये देखिए, पूरा बैरिकेड से तोड़ डाला है और पीछे तक जहां जहां आपकी नजर जाएगी ये ट्रैक्टर ही ट्रैक्टर है। ये देखिए, यहाँ मेट्रो चल रही है और नीचे ये किसानों के जत्थे आगे बढ़ते हुए। देखो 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 मिल रहा ना।